नमस्कार दोस्तों, आज हम करने वाले हैं सबसे सस्ते ब्लूटूथ स्पीकर की अनबॉक्सिंग, जो कि आपको लगभग 400 रुपये में मिल जाएगा ऑफलाइन मार्केट से या फिर ऑनलाइन मार्केट से। और आज हम इसको बताने वाले हैं इसमें आपको क्या क्या मिलने वाला है, क्या ये आपके लिए सही है या नहीं है, इनकी वॉल्यूम कितनी रहने वाली है और क्या क्या इसमें आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो करते हैं अनबॉक्सिंग। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मिट्टू राजपूत। एक बार फिर से स्वागत है आपका टेकर 13 में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहाँ पे मिलेगी आपको टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हर एक जानकारी। तो दोस्तों यहाँ पर हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। यहाँ पर दोस्तों आपको आई नेक्स्ट स्पीकर इसका नाम है, तो ये आपको मिल जाएगा। इसका मॉडल नंबर दे रखा है, आप देख सकते हो यहाँ पर दोस्तों, ये मॉडल नंबर है। तो ये आप यहाँ से नोट करके भी आप इसको ऑफलाइन या ऑनलाइन मंगवा सकते हो। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपको कलर मिल जाएंगे, आप जैसे ब्लू, ब्लैक, रेड और जो सिल्वर है उसमें आप इसको परचेज कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पर आपको 6 फंक्शन मिलने वाले हैं। यहाँ पर USB पोर्ट, TF पोर्ट मतलब कार्ड आप इसमें लगा सकते हो, SD कार्ड लगा सकते हो, इंसर्ट कर सकते हो। और रेडियो आपको यहाँ पर मिलेगा, FM रेडियो भी आप इसमें लगा सकते हो। और मोबाइल फ़ोन भी आपको यहाँ पर मतलब सपोर्ट मिलने वाला है। जैसे कॉल आती है उसे आप एक्सेप्ट या फिर आप उसे कट कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पर आपको ऑक्सीजन जो मिलेगा, और यहाँ पर आपको हाई फाई सुपर क्लियर साउंड क्वालिटी आपको मिलने वाली है। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। यहाँ पर दोस्तों हम इसको करते हैं ओपन। तो ये यहाँ से ओपन होगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि ओपन करते ही सबसे पहले दोस्तों आई नेक्स्ट लिखा है और मॉडल नंबर इसका लिखा है। और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, तो दोस्तों आप देख सकते हैं क्या लुक दिया हुआ है, काफ़ी मज़ेदार लग रहा है, बिल्कुल एक रेडियो की तरह लग रहा है, लेकिन ये एक स्पीकर है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको साइड में ये फंक्शन मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको USB पोर्ट मिल जाएगा, जिसमें दोस्तों आप पेन ड्राइव वगैरह लगा सकते हो। ऊपर दोस्तों आपको यहाँ पर SD कार्ड लगाने का एक पोर्ट मिल जाएगा। और दोस्तों इसके साथ यहाँ पर आपको ऑन ऑफ करने के लिए बटन मिल जाएगा। इसको मान लो ब्लूटूथ मोड। तो दोस्तों ऑन हो चुका है और दोस्तों ब्लूटूथ मोड में ही आ जाता है। यहाँ पर हम मोड चेंज कर सकते हैं, FM मोड, ब्लूटूथ मोड। ये दोस्तों वॉल्यूम अप करने के लिए बटन होता है, इसको हम दबा के रखेंगे तभी वॉल्यूम अप होगी और ये डाउन होगी। मैं सॉन्ग लगाकर आपको दिखा दूंगा। तो यहाँ पर दोस्तों ये होता है हमें पॉज या फिर रिज्यूम करने के लिए, गाने को रोकने या चलाने के लिए। तो दोस्तों कुल मिलाकर आप देख सकते हो काफ़ी बेटर आपको यहाँ पर इसका डिज़ाइन भी लग रहा है। बैक साइड यहाँ पर आपको लोगो मिल जाएगा और बिल्कुल हार्ड मॉडल बनाया गया है कि भाई काफ़ी मजबूत है। तो कुल मिलाकर दोस्तों 400 रुपये में ऐसी चीज़ मिलना नामुमकिन है। लेकिन दोस्तों आप ऑनलाइन अगर इसे खरीदोगे तो भाई ये महंगी मिलने वाला है, क्योंकि वहाँ पर दोस्तों आपको ये महंगा ही मिलेगा, आप देख लेना। दोस्तों इसे ऑफलाइन जाते हो तो आपको पास बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, इससे भी बेटर आपको वहाँ पे मिल सकते हैं। इसलिए ऑफलाइन जाकर आप इसे खरीदिए। और भाई अगर आपके पास है ऐसा कोई या फिर अलग मॉडल है, हमें ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में आपके पास कौन सा स्पीकर है। चलिए पहले देख लेते हैं इसकी साउंड क्वालिटी। तो दोस्तों यहाँ पर हम करने वाले हैं इसकी वॉल्यूम को टेस्ट। तो यहाँ पर मैंने कनेक्ट कर लिया है अपने मोबाइल के साथ और यहाँ पर हम प्ले करते हैं साउंड को। तो धीरे धीरे मैं वॉइस इसकी पहले मोबाइल की बढ़ा लेता हूँ, तो आप सुनिए। तो दोस्तों आपने देख लिया होगा हाई क्वालिटी का आपको साउंड मिल रहा है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो इसी तरह की वीडियो पाने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहाँ पे मिलेगी आपको टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हर एक जानकारी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, एक नए टेक के साथ। जय हिंद, जय भारत।